बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत होंगे। दोस्तों, मैं खलील गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये माशाल्लाह से मेरा भाई आज आपको एक न्यू लाट दिखा रहे हैं 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे। ये कुल टोटल मेरा भाई 30 बकरों की लाट फार सेल खड़ी हुई है। अगर किसी दोस्त को चाहिए ना तो रब्ता नंबर मेरा भी हमारे स्क्रीन के ऊपर दिए हो, तो आप मेरा भी इन नंबरों पर रब्ता करके आप हमारे फार्म पे भी आ सकते, नहीं तो कार को भी पूरे हाल पाकिस्तान में देंगे। तो 30 बकरों की लाट है मेरा भी, सारे गुलाबी जिल्द में इनके तोते फेस वगैरह भी आप देखिए, एक से बढ़कर एक बकरा है। कोई मेरा भी क्रास में नहीं है, और सिंगू वाले कुछ बगैर सिंगू वाले भी है। बाकी मेरा भी इनकी उम्र भी बताते हैं और इनका जो रेट है वो भी आपको इसी वीडियो में लाजमी बताएंगे। जो दो भाई शौकीन हजरात तो ख़रीदना चाहते हैं, जो जल्दी से रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको सस्ते और मुनासिब प्राइस में ये वाले बकरे मिलेंगे। चीज़ भी अच्छी और रेट भी सस्ता। और मेरी जगह जो ना मेरा भाई डेरा गाजी खान है, तो रब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, तो आप इन नंबरों पर रब्ता कर सकते हैं। बिल्कुल ओरिजिनल और गुलाबी बेस में। अगर आपने बकरे पाल के खुद तैयार करना चाहते हो तो इसमें मेरा भी आपको डबल सवाब मिलेगा। अगर आपने सेल परचेज के लेना चाहते तो वो भी आप ले सकते हैं। बाकी चीज़ें भी आप देख सकते हैं, एक से बढ़कर है कि गुलाबी जिल्द में बेहतरीन लाट है। हर बंदे की वीडियो देखते हैं कि, लेकिन जिस तरह का माल खलील गुल फार्म पे दिखाते हो ना, ये वाला माल मेरा भी हर गोट फार्म पे आपको नहीं मिलेगा। ये मैं दूर से वीडियोस बना रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि आपको सारे बकरे सही माने में नज़र आ जाएँ। तो 30 बकरा है, तो जो भाई जितना हो सके। बाकी हम भी आपकी इतनी मेहनत करते हैं, वीडियो बनाते हैं। बाकी हमारी हौसला देख रही है आपने, एक प्यारा सा लाइक कमेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। बाकी मेरा भी बकरे रखना सुन्नत है और इनको देखना तक भी सवाब है। और गुलाबी पिंक नोज़ में आपको ये ज़्यादा लाट है ना, आपको एक एक करके नहीं दिखा सकते, ठीक है मेरा भाई। वो बत्तियाँ ले लो, ये देख सकते हैं मेरा भाई। पंजा रफीक भी सारी आपको चला के दिखा देते, बेहतरीन लाट है। ये देखिए मेरा भाई, नायाब एक से बढ़कर एक बकरा। ये देखिए इसकी क्वालिटी और झालर आप देख लें मेरा भाई। ये चीज़ होती है गुलाबी जिल्द की पहचान, इस चीज़ से कहते हैं। ये देखिए तोता फेस और प्योर गुलाबी में ये 30 बकरे हैं। तो दो भाई दो शौकीन हजरात तो ख़रीदना चाहता है तो रब्ता करके आप आएँ। बाकी ये तो मेरा भी आज आपको कुर्बानी वाले बकरे दिखा रहा हूँ। अगर आपको बच्चों वाली बकरियाँ चाहिए, छोटी पट्टें चाहिए, बड़ी पट्टें चाहिए, जिस तरह का भी माल लेना चाहते हैं, जितना लेना चाहते हैं इंशाल्लाह आपको मिलेगा। सारे एक बार फिर भी मैं इनके आपको चला के दिखा देता हूँ, बंजाने छोड़। लेकिन मेरा भी अगर आप ये बता रहा हूँ, अगर आप सारी लाट लेना चाहते हैं तो सारी लाट आपको मुनासिब मिलेगी। अगर आप मेरा भी अपनी मर्ज़ी से लेना चाहते हैं तो उनकी प्राइस मेरा भी अलग से पड़ेगी। ये चीज़ भी अच्छी होगी, रेट भी सस्ता होगा। सारे 30 के 30 बकरे चाहिए वो भी मिल जाएंगे। अगर आप अपनी मर्ज़ी से लेना चाहेंगे तो वो भी आपको मिल जाएंगे। जिल्द देखें ओरिजिनल प्योर गुलाबी में। बाकी इसी वीडियो में आपको प्राइस लाजमी बताऊंगा। लोगों वाला काम नहीं है कि सिर्फ वीडियोस बनाई और रेट नहीं बता, लेकिन आपको रेट भी बना के दिखाएंगे मेरा भाई। ये देख ले मेरा भाई, ये सैंपल के तौर पे आपको दिखा रहे हैं, लेकिन सारे मेरा भी एक से बढ़कर एक बकरा है। आमड़ रफीक सारे आपको एक बार फिर भी चला के दिखाते हैं, बाकी रेट भी ये बता देंगे, ठीक है मेरा भाई। आमड़ सभी ये गुलाबी जिल्द में बेहतरीन लाट है। ये देखिए एक से बढ़कर एक मेरा भी बकरा होगा, कोई इसमें क्रॉस वगैरह नहीं है। ये 30 बकरे हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं मेरा भाई, ठीक है। तो दो भाई दोस्त खरीदना चाहते हैं, एक बार फिर भी इनके चला के दिखाता हूँ माशाल्लाह से। अगर लाट लेना चाहते हैं तो लाट आपको मुनासिब मिलेगी 25,000 के बराबर। अगर आप इसमें मर्ज़ी से लेना चाहते हैं उनकी प्राइस अलग से होगी। या 25 के हिसाब से आपको सारी लाट देंगे। अगर मर्ज़ी से लेंगे तो उसमें 35 वाला भी है, फिर सारी लाट आपको मुनासिब दे रहा है, ठीक है मेरा भाई। तो दो भाई दोस्त रब्ता करना चाहते हैं, इंशाल्लाह आप 10,000 रुपये एक बकरे में खर्चा लगाएं, साल पालें और इनका मुनाफा देखें। और ये 3-3, 4-4, 5-5 तक मन तक बकरे जाते हैं। और कम से कम जो नॉर्मल बकरा मेरा भी आपको पता है 60 से 70 लाख तक के बकरे बिकते हैं। तो सारे एक बार फिर भी चला के दिखाते हैं। बाकी वीडियो के एंड में आप दोस्तों की रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो खलील गुल फार्म को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है। भाई ओके दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़, ठीक है।